हेलो गाइस, दुकान जाने के लिए बस में बैठा। जाते ही दुकान को एक बच्चा टैब लाके बोलता, भाई भाई इसको ठीक कर दो बोल के। मैंने देखा टैब बहुत गंदी फूट गया है डिस्प्ले इसका फ्रंट से। मैंने बोला कुछ रेट वीट, उसके माँ बाप को भी बोला। भीड़ से उसका डिस्प्ले लाके बैक डोर खोल के, स्क्रूज खोल के, बैक डोर खोल के नया डिस्प्ले ला के चेक किया तो चल रहा था। डिस्प्ले फिट कर दिया गम डाल के, नीट से स्क्रूज बिठा दिया। बस उसके बाद कस्टमर को दे दिया। कस्टमर खुश हो गया गाइस, डिस्प्ले बहुत अच्छे से फिटिंग आ गई। यार तुम वीडियोस देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते यार, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। चलते हैं नए वीडियो में, मिलते हैं गाइस। ओके बाय।